जानते हो हम लोग गरीब काहे हैं? नहीं भैया। अरे भैया सैलरी कम है तो। गलत। कहावत सुने हो कि भगवान जब भी देता है छप्पर फाड़ के देता है। हाँ हम लोग करवा लिए छत लिंटर डलवा लिए जो भी भगवान देते हैं टप्पा खा के पड़ोस के यहाँ चला जाता है। तुम साला बन रहा है अमीर, हम लोग बन रहे हैं गरीब। कल मिस्त्री बुलाओ छत को गिरवाओ, इस पे हम लोग छप्पर लगाएंगे तब देखो अमीरी। जो पैसा आएगा घर में ना पागल हो जाओगे, बता रहे हैं। अरे भैया तो मिस्त्री के आगे बुला लीजिए। आज